उंगलियां चटकाने पर क्यों आती है आवाज, आइए जानते हैं। वैज्ञानिकों ने इसके दो अलग अलग कारण बताए हैं। पहला कारण ये है कि उंगलियों के जोड़ के आसपास एक द्रव या फ्लूइड होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड भी कहा जाता है और इस फ्लूइड में एयर घुली होती है। इसके अलावा जब हम उंगलियों को जरूरत से ज्यादा मोड़ देते हैं तो वही एयर बुलबुलों के रूप में फ्लूइड से बाहर निकलती है। इन बुलबुलों की वजह से उंगली चटकाने पर आवाज निकलती है जिसे हम उंगली चटकना भी कहते हैं। इसके अलावा इसका दूसरा कारण ये होता है कि हड्डियों के चटकने की साउंड टिश्यू यानी कि ऊतकों की वजह से भी आना संभव है। जब भी हम अंगड़ाई लेते हैं तो उस दौरान हड्डियों और मांसपेशियों के बीच पाए जाने वाले ऊतकों पर तनाव पड़ने लगता है। एक बार उंगली चटकने के बाद दोबारा उंगली तब तक नहीं चटकती जब तक वापस वो हवा उस फ्लूइड या द्रव में घुल नहीं जाती। इसके बाद फिर दोबारा हवा को फ्लूइड में घुलने में कम से कम 10 से 15 मिनट का समय लग जाता है, जिसकी वजह से यह ऊतक अपनी जगह से हट जाते हैं और हमें हड्डी चटकने की आवाज सुनाई देने लगती है।